हेलो गाइस, आज का वीडियो में ए 3x3 क्यूब को इजीली कैसे सॉल्व करना है मैं बताने वाला हूँ। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। क्यूब को सॉल्व करना बहुत आसान है। मैं एक सिंपल सा तरीका बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप। इससे पहले एक क्यूब में 6 कलर होता है। आप क्या करना है, सिंपली इधर एक प्लस करना है। ये HP से ना ऐसे प्लस कर लेना है। अब देखो, एक बार करके दिखाता हूँ। देखो गाइस, ऐसा सिंपली एक प्लस कर लेना है। इधर वाइट सेंटर पे मैं एक प्लस कर दिया। ओके, मैं और एक बार स्क्रैम्बल कर लेता हूँ। उसके बाद कैसे प्लस करना है मैं बताता हूँ। ओके, अच्छे से स्क्रैम्बल हो गया है। ये देखो, इधर इधर ऑलरेडी एक है। इसके बाद इसको इधर लेके जाना है। इधर देखो, ग्रीन को ग्रीन मैच किया। इसके बाद इधर ब्लू और वाइट है। ब्लू और वाइट को इधर डालना है। इसके लिए आपको 2 बार ऐसे घुमाना है। इधर देखो, ब्लू और ब्लू मैच हो गया। इसके बाद सीधे से इधर ऊपर लगाना है। इधर मैच हो गया, आप ये देख सकते हो, ब्लू ब्लू मैच हो गया। इधर वाइट वाइट भी मैच हो गया। इसके बाद और 2 बाकी है, और 2 कैसे डालना है मैं बताता हूँ। इधर एक है ऑरेंज और वाइट। ऑरेंज और वाइट इधर ऊपर करेगा तो ये बिगड़ जाएगा। इसलिए क्या करना है, इधर इसको साइड में रखना है। इधर देखो, इधर मैं साइड पे रख रहा हूँ। इधर को इसको मैं ऊपर कर रहा हूँ। देखो गैस, ऊपर आ गया, ये भी सॉल्व हो गया। मैं वापस इसका पोजीशन में लेके जाता हूँ। इधर ग्रीन ग्रीन मैच हो गया, और ऑरेंज ऑरेंज भी ऐसे है, ब्लू ब्लू भी ऐसे है। इधर देखो, ये रेड वाइट इधर जाना है। इधर जाने के लिए आप सिंपली ऐसा टर्न करना है। क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों ही सेम है। आप ऐसे करोगे तो देखो, इधर डायरेक्टली नहीं जा सकते, ये बिगड़ जाता है। इसीलिए इसको इधर लेके आना है। ये पीस को, ये काली जगह को इधर लेके आना है। इधर देखो, ये इधर आ गया। मैं इधर से इधर डायरेक्टली डाल सकता हूँ। ओके, इधर से इधर भी लेके जा सकते हो। देखो, इधर से ऐसे लेके गया, उसके बाद इधर से डायरेक्टली नहीं डाल सकते, इसीलिए एक काली जगह को इधर लेके आना। देखो, इधर से इधर लेके आया, ये मैच हो गया। ओके, मैं इसको मैच किया, रेड रेड हो गया, ब्लू ब्लू हो गया, ऑरेंज ऑरेंज, ग्रीन ग्रीन, और ये प्लस भी हो गया। इसके बाद क्या करना है, आपको सिंपली एक कॉर्नर को सेट करना है। कॉर्नर को कैसे सेट करना मैं बताता हूँ। एक सिंपल सा फॉर्मूला है, उसको अप्लाई करने से ये कॉर्नर सेट हो जाएगा। रेड ब्लू वाइट है, ये वाइट वाला है ना, इस ये कॉर्नर को हम लेना है। और इधर एक कॉर्नर है, देखो इधर में येलो है, ये येलो हमको नहीं चाहिए। इधर ब्लू रेड वाइट है, इसको लेके जाना है। किधर लेके जाना है, वो रेड ब्लू वाइट के मिडल में लेके जाना है। मैं देखता हूँ। अब इधर देखो, ये इधर का नहीं, ऑरेंज ब्लू वाइट इधर नहीं आते। सो एक बार टर्न कर लेता हूँ। इधर देखो, रेड रेड मैच हो रहा है, ब्लू ब्लू मैच हो रहा है। उसके बाद ये वाइट वाइट, यस, इसको सिंपली इधर एक फार्मूला अप्लाई करना है। ऐसे रख के फार्मूला अप्लाई करना है राइट साइड पे। फार्मूला अप्लाई करने के बाद वो इधर सिंपली इधर आ जाएगा। ओके, और फार्मूला स्क्रीन पर आएगा, आप भी फॉलो कर लो। R U R प्राइम U प्राइम, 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 R U R प्राइम U प्राइम। देखो गाइस, इधर कॉर्नर सेट हो गया। ऐसे ही पूरा का पूरा कॉर्नर सॉल्व कर लेना है। इधर देखो, ग्रीन है, रेड है, उसके बाद वाइट है। ये ग्रीन ग्रीन मैच हो रहा है, लेकिन ये
ऑपोजिट कलर है, इधर रेड है, ये रेड नहीं है ऑरेंज, सो इधर टर्न कर लेना। इधर देखो रेड रेड ग्रीन ग्रीन ऐसा मैच हो रहा है। देखने के लिए उल्टा लगता है लेकिन वो करेक्ट जगह पे है, ये इधर आने से करेक्ट होता है। सो फार्मूला अप्लाई करके ये करेक्ट कर सकते हैं। आपको ऐसा होल्ड कर लेना है, उसके बाद ये फार्मूला अप्लाई करना, वो इधर आएगा करेक्ट जगह पे। आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। देखो गाइस ये फार्मूला अप्लाई किया, ये एक फार्मूला से ये कॉर्नर टेक हो गया। कुछ नहीं करना है, सिंपली आप फार्मूला अप्लाई करना है। देखो इसके बाद ये इधर का नहीं है और ये इधर का नहीं है, ये उल्टा हो गया। उसको वही फार्मूला से हम बाहर निकालेंगे, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। इसके बाद ये इधर का नहीं है, ये इधर आता है, देखो इधर जाना है, इसको इधर रख लेंगे हम। देखो ऑरेंज ऑरेंज ग्रीन ग्रीन, ये इधर के पीस है। आपको ऐसे ही होल्ड करना है, ऐसे पोजीशन में, और एक बार ये फार्मूला अप्लाई करना है, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, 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 आर यू आर प्राइम यू प्राइम। देखो गाइस अब भी देख सकते हो इधर भी वो ये कॉर्नर टेक हो गया है। उसके बाद ये लास्ट वाला एक कॉर्नर है, इसको भी हम टेक कर लेते हैं। इसको ऐसे रखना है, देखो ऑरेंज ऑरेंज मैच हो रहा है, उसके बाद ब्लू ब्लू एंड वाइट। फार्मूला अप्लाई करने के बाद वही इधर ही आ जाएगा। सिंपली आप फार्मूला अप्लाई करना है, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। देखो गाइस अब भी सॉल्व हो गया है, ये फर्स्ट लेयर सॉल्व हो गई। ये एक बार अप्लाई करने से सॉल्व हो गया, मतलब कुछ टाइम एक बार फार्मूला अप्लाई करने से होते हैं, 2 बार करने से होते हैं, 3 बार करने से होते हैं, इधर एक बार अप्लाई करने से हो गया है। देखो हमारा फर्स्ट लेयर फुल्ली सॉल्व हो गया है, फाइनली फर्स्ट लेयर हो चुका है। आप भी एक बार ट्राई कर लेना, बहुत इजी है फर्स्ट लेयर सॉल्व करना। उसके बाद सेकंड लेयर करना है। सेकंड लेयर देखो ये पीस और ये पीस, ये 4 पीस को करेक्ट कर लेना है। ये बहुत आसान है। सेकंड लेयर को आसान से कैसे सॉल्व करना बताने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लो गाइस। थैंक यू फॉर वॉचिंग।